लोग जो कह रहे थे कि इंजन नॉइस आती है गाड़ी में, इंजन नॉइस आती है, भाई गाड़ी चलेगी तो आवाज़ तो आएगी, ठीक है। अब इंजन नॉइस तुम्हें अगर इतनी वो है तो भाई रोल्स रॉयस ले लो, उसमें आवाज़ नहीं आती। और जो अगर आप गाड़ी चलाते वक्त आपको आवाज़ नहीं चाहिए ना, तो भाई इलेक्ट्रिक चलाओ, आपकी बस की नहीं है। भाई गाड़ी चलेगी, रिस्पॉन्स तो चाहिए ना कि हाँ आदमी को पता चले। जब ये नई नई आई थी भाई, आप मानोगे नहीं, ये फेज़ 1 है। जब नई नई ये गाड़ी आई थी तब ऐसा लगता था कि भाई गाड़ी ऑन है नहीं ऑन है पता ही नहीं चलता था भाई। कई बार तो ऐसे क्लच पे पैर का उठा दिया और गाड़ी आगे चल पड़ी, तब पता चला कि हाँ भाई ये तो ऑन है। तो ऐसे भी कोई इंजन नॉइस नहीं। इस टाइम देखो गाड़ी स्टार्ट है, ज़्यादा नॉइस आ रही है आपको? कहीं पे भी नहीं आ